हाय दोस्तों, ये अपना मॉर्निंग फूड है आज बर्ड्स का। देखिए, हम इसको दे रहे हैं क्रश किया हुआ खीरा और गेहूँ भीगे हुए। बहुत शौक से खाते हैं लोग। अभी देखना जब हम इसको देंगे कितने शौक से खाएंगे। क्रश किया हुआ इजीली खा लेते हैं। बड़े वाले में वेस्ट ज़्यादा करते हैं अगर पीस करके रखता हूँ। हम इन्हें देना शुरू करते हैं। इस क्वांटिटी में हम गेहूँ देंगे। ठीक है, ये आपका खीरा हो गया। थोड़ा थोड़ा देना, ज़्यादा नहीं देना। इतना दें कि जितना वो खा सके। ये ना हो कि आपने इतना दे दिया हो वो शाम तक पड़ा है। गर्मी का टाइम है, फंगस लगेगा, बर्ड्स बीमार हो जाएगा आपका खा के। ये हमने बनाया है।